स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल रिपेयरिंग सॉल्यूशंस पर। तो आज हम लेकर आए हैं एक और नई वीडियो जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है। जो कि जो फॉल्ट मैं इस वीडियो में रिपेयर करने वाला हूं, यूट्यूब पर सर्च किया है, वो अभी तक मैंने कहीं और फॉल्ट नहीं देखा है, जो कि आज हम अपनी वीडियो में दिखाएंगे। ठीक है, तो आज हम रिपेयर करने वाले हैं सोनी का HT-RT3। उसमें जो प्रोटेक्शन मोड आता है PRTCT, वो रिपेयर करेंगे। तो ये सिस्टम तो हमारे पास वैसे रिपेयरिंग डेड कंडीशन में आया था। इसके अंदर हमारे कनेक्टर ख़राब निकले थे। जो एफएफसी केबल होती है वो हमारे सभी मुड़े हुए थे। ये देखिए जो होते हैं, ये देखिए सब मुड़े हुए हैं। ठीक है, इनका यहाँ से जो है ये पिनें मुड़ जाती हैं, ख़राब हो जाती हैं, कार्बन आ जाता है, जिनकी वजह से ये चलते नहीं है। तो हमने इनको केबल को बनाया है दूसरे कनेक्टर से बना के, इसको हमने इसके लायक बना के इसको लगाया है। तो जब हमने इसको चालू किया है, तो चालू करने के बाद इसमें डिस्प्ले भी नहीं आ रही थी। तो हमारे पास एक पुरानी डिस्प्ले पड़ी थी, तो हमने उसको लगाया और लगा के उसको चेक किया, ऑन तो हो गया उस पर, लेकिन PRTCT का एरर आ रहा है। तो आज हम इसी को रिपेयर करेंगे। तो इसमें क्या क्या प्रॉब्लम आती है वो सब हम एक एक करके जानकारी देंगे। तो वीडियो को एंड तक देखें, स्किप ना करें, ताकि आपका फॉल्ट क्लियर हो सके। तो फ्रेंड्स देखिए, ये हमारा सिस्टम है। ठीक है, इसके अंदर देखिए ये हमने डिस्प्ले खोली हुई है। तो इसके अंदर देखिए PRCTC का ऑप्शन आ रहा, PRTCT। ठीक है, ये हमारा ज़्यादातर जो है, इसकी जो एम्पलीफायर का जो आईसियाँ होती हैं, इसके अंदर लगी होती है एक आईसी इसके अंदर लगी होती है, और एक ही बीच में आईसी लगी हुई है, स्ट्रीम आईसी। तो ये ज़्यादातर ये कभी ख़राब होती हैं तो ये फॉल्ट आता है। ठीक है, तो मैंने पिछली वीडियो में भी दिखाया था इसको, आईसी को चेक करने का तरीका। इस आईसी को चेक करने का तरीका मैंने बताया था कि हमारा यहाँ पर डाटा का सिग्नल आ रहा है। देखिए, इस पे भी आ रहा है, इस पे भी आ रहा है। 3 डाटा के सिग्नल होते हैं। यहाँ पर BCK का सिग्नल आता है, और यहाँ पर हमारा LRCK का सिग्नल आता है। ठीक है, जब ये सब सिग्नल बन जाते हैं उसके बाद ये आईसी आउट करती है, जो कि हमारा इधर आउट होना चाहिए। इन सब पे हमारा ऑडियो आउट का सिग्नल जब आएगा, जब ये PRTCT का एरर निकल जाएगा, इसके बाद हमारा ये एरर यहाँ पर से ऑडियो आएगी। ठीक है, तो अभी इसको कैसे निकालना है मैं इसको वो बताता हूँ इस वीडियो में। तो हमने इसको चेक किया एम्पलीफायर को, इसमें ऐसी कोई सी जली वली नहीं है। इसको खोल के देख लिया, इसको भी खोल के देख लिया, यहाँ भी कोई शॉर्टिंग नहीं है। ठीक है, तो मैंने इसमें जो देखा, इसका जो मैंने प्रोटेक्शन है वो मैंने परमानेंटली रिमूव कर दिया है इस टाइम, ताकि हमें आगे का फॉल्ट पता चल जाए। ठीक है, तो परमानेंट कैसे फॉल्ट निकलेगा इसमें से देखिए, कभी भी इसमें ये प्रोटेक्शन का फॉल्ट कभी भी आएगा नहीं। अगर यहाँ पर हमारा, यहाँ पर देखिए एक रेजिस्टेंस है, इसको हम ओपन कर देंगे। ये देखिए मेन आईसी के पास यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है ये वाली, इसको हमें हटा देना है। इसको हटाने के बाद हमारा ये PRTCT का ऑप्शन हट जाएगा। देखिए मैं भी इसको चला के दिखाता हूँ। ये मैंने रेजिस्टेंस हटा दिए यहाँ से, और अब देखिए डिस्प्ले में, तो देखिए ये ऑन हो गया है सिस्टम। और ऑन होने के बाद अब इसको हमें टच पैनल से या रिमोट से ऑन करना पड़ेगा, जो कि अभी हमने इसके कनेक्शन नहीं किए हैं। अब इसके कनेक्शन करके या रिमोट से ऑन करके मैं इसको दिखाता हूँ, तो उसके बाद ये ऑन होगा, क्योंकि अभी इसके हमने कनेक्शन नहीं किए पैनल के। करके दिखाता हूँ। ये देखिए मैंने ऑन कर दिया है रिमोट से, फ़ोन के अंदर ही मेरे पास इसका रिमोट डाला हुआ है मैंने फ़ोन में। तो मोबाइल से इसको ऑन किया है और देखिए ऑन हो गया है। अब इसमें PRCTC का ऑप्शन नहीं आ रहा है, लेकिन इसमें साउंड तो आ गया है, लेकिन इसमें हमारे जो 2 स्पीकर हैं इनमें साउंड नहीं आ रही है। जो हमारे सराउंड के स्पीकर होते हैं बैक साइड के, इन 2 स्पीकर्स में हमारी साउंड नहीं आ रही है। देखिए, और इन दोनों में, और इन तीनों में हमारी साउंड आ रही लग रही है। बाकी हमारा प्रोटेक्शन निकल गया है।
तो यहाँ जो हमने रेजिस्टेंस हटाई थी उससे प्रोटेक्शन हट गया है और यहाँ पर साउंड आने लगी इन 3 स्पीकर्स में, और ये 2 स्पीकर्स में साउंड नहीं आ रही है। तो अब इसको हम चेक करेंगे। इसी की वजह से जो हमारा प्रोटेक्शन आ रहा था वो इसी की वजह से आ रहा था। तो अब इसको हम जो इसकी आईसी है एम्पलीफायर की, उसको एक बार निकाल के चेक करें। तो फ्रेंड्स, ये हमारी आईसी ख़राब थी। ये जो लेफ़्ट राइट और सेंटर का स्पीकर चलाती है वो ये आईसी चलाती है। तो ये हमने आईसी चेंज कर दी है, लेकिन इसके बाद भी हमने चेक किया तो इसमें साउंड नहीं आ रही है। अब यहाँ पर हमने आसपास रेजिस्टेंस चेक करी, तो यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है, देखिए छोटी सी, ये 30K की रेजिस्टेंस है, ये भी हमारी ओपन है। तो मैं इसको एक बार चेंज करके देखता हूँ, फिर देखता हूँ उसमें साउंड आती है कि नहीं। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ कर दी है 30K की रेजिस्टेंस चेंज, और अब लगाते हैं हम इसकी हीट सिंक पे पेस्ट और इसको फिट करते हैं और इसको चेक करते हैं। तो हम इसमें दे लेते हैं अब इनपुट, सिस्टम को कर देते हैं ऑन। स्पीकर कनेक्टर लगा लेते हैं। तो फ्रेंड्स, देखिए हमारा ये सिस्टम कम्प्लीटली ओके हो गया। इसका जो हमारा ब्लूटूथ था वो हमारा रिपेयर नहीं हो पाया, तो हमने इसके अंदर एक्सटर्नल जो है, इसके अंदर एक चिप लगाई है ब्लूटूथ की, जो कि हमने एनालॉग पर सेट कर दी है। देखिए साउंड ये हमारा सब बेस भी चल रहा है, सभी स्पीकर चल रहे हैं हमारे, देखिए। देखिए सभी स्पीकर चल रहे हैं। तो इसके अंदर हमारा जो है, एक तो हमारी डिस्प्ले ख़राब थी, ये 4 कैपेसिटर निकाले थे, एक हमने एम्पलीफायर की आईसी चेंज की थी, और पैनल के कनेक्शन हमने बनाए थे, ठीक है। जो हमारा टच काम नहीं कर रहा था, उसके लिए हमने 6 पिन का जो है कनेक्टर की जगह हमने जंपर लगा के हमने इसको पैनल को चालू किया, ठीक है। बाकी ये सिस्टम रेडी हो गया है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, प्लीज़ लाइक एंड शेयर।